अस्सलाम वालेकुम और रिव्यूज़पीके में खुशामदीद। मेरा नाम आमिर है और ये है Realme C15 Qualcomm एडिशन। हमारी आज की वीडियो में हम इस फ़ोन की अनबॉक्सिंग भी करेंगे और आपको इसका रिव्यू भी देंगे। और मेरे हिसाब से दो चीज़ें हैं जिनकी वजह से ये फ़ोन काफ़ी इंटरेस्टिंग बन चुका है। एक है इसकी बैटरी साइज़ और चार्जिंग सेटअप और दूसरी है इसकी प्राइस, क्योंकि ये फ़ोन पाकिस्तान में 23,000 रुपये की रिटेल प्राइस पर लॉन्च हो रहा है और 12 से 18 दिसंबर के बीच में ये फ़ोन आपको 21,000 रुपये का भी मिलेगा, यानी कि आप 2,000 रुपये सेव करेंगे Realme.pk पे। मेरे हिसाब से ये फ़ोन उन लोगों की तरफ टारगेटेड है जो एंट्री लेवल प्राइस पॉइंट पे बहुत सारी कंटेंट कंजम्पशन करते हैं या फिर वो लोग जिन्हें एक बैटरी मॉन्स्टर चाहिए। लेकिन इस पर हम वीडियो में आगे चल के बात करेंगे। पहले चल के इस फ़ोन को अनबॉक्स कर लेते हैं, देखते रहिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि जब भी कोई नई वीडियो अपलोड हो तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। तो अब जल्दी से इस फोन को अनबॉक्स कर लेते हैं। लिड खोलते ही एज ऑलवेज Realme की तरफ से एक वेलकम मैसेज है। फोन के साथ आपको एक सिम इजेक्टर टूल मिलता है, कुछ यूजर मैनुअल्स और एक सिलिकॉन प्रोटेक्टिव केस मिलता है। आगे बढ़े तो ये रहा Realme C15 का हैंडसेट। इसे अनरैप करते हैं। बाय द वे Realme का अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस बहुत ही सॉलिड है, सुपर क्लीन। हमारा आज का डिवाइस सीगल सिल्वर कलर में है, लेकिन ये फोन मरीन ब्लू में भी आता है और वो कलर मुझे बहुत ही पसंद आया। फोन साइज में भी थोड़ा बड़ा है, बहुत ह्यूज नहीं है बट डेफिनेटली नॉट अ स्मॉल फोन। आगे बढ़े तो फोन के साथ आपको 18 वॉट की फास्ट चार्जिंग ब्रिक मिलती है और साथ में एक माइक्रो यूएसबी केबल मिलता है। दोस्तों, इस प्राइस पॉइंट पे फास्ट चार्जिंग होना मेरे हिसाब से एक बहुत ही बड़ा प्लस पॉइंट है। और सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि Realme C15 में 6000 मिली एम्प आवर की बड़ी बैटरी डाली गई है। अब इस बड़ी बैटरी और फास्ट चार्जिंग के साथ ये फोन एक बैटरी मॉन्स्टर है। एम्प्टी से फुल चार्ज में आपको 2.25 से 3 घंटे लगेंगे, जो कि बजट प्राइस पॉइंट और 6000 मिली एम्प आवर की बैटरी के साथ बहुत ही ज़बरदस्त टाइम है। इतनी बड़ी बैटरी के साथ अगर 10 वॉट की पावर ब्रेक होती तो ये फ़ोन 5 से 6 घंटे लगा देता चार्ज होने में, लेकिन फास्ट चार्जिंग की बदौलत ये उससे खासा जल्दी चार्ज हो जाता है। और एक बार ये फ़ोन पूरा चार्ज हो गया तो आपको बैटरी लाइफ भी बहुत ही ज़बरदस्त देगा। ज़्यादातर लोगों के लिए 1.5 से 2 दिन निकालना बिल्कुल मुश्किल नहीं होगा और लाइट यूसेज के साथ 3 दिन या उससे ज़्यादा भी निकल सकते हैं। इस फ़ोन में एक सुपर पावर सेविंग मोड भी दिया गया है उन टाइम्स के लिए जहां दूर दूर तक चार्जिंग का कोई सीन ही ना हो। तो अगर अच्छी बैटरी लाइफ आपके लिए एक तरजीह है, आप अपने फ़ोन पे बहुत ज़्यादा वीडियोस देखते हैं या फिर आपका काम ऐसा है कि आप बार बार अपना फ़ोन चार्ज नहीं कर सकते या फिर आप एक स्टूडेंट हैं, तो उस किस्म के यूसेज सिनारियोज में ये फ़ोन एक अच्छा फ़ोन हो सकता है। अगर बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो यहाँ प्लास्टिक की बिल्ड है, बैक और फ्रेम दोनों प्लास्टिक की हैं। बैक पे ये जियोमेट्रिक पैटर्न बना हुआ है और बारीक सी लाइंस या फिर रिजेस हैं जिनसे इस फोन को एक मैट टाइप का लुक भी मिलता है और बैक को थोड़ी स्क्रैच रेजिस्टेंस भी मिलती है। फोन की हैंड फील अच्छी है और बड़ी बैटरी होने की वजह से इस फोन में थोड़ा वजन भी है। अगर बटन प्लेसमेंट और पोर्ट्स की बात कर लें तो राइट साइड पे फोन का पावर बटन और वॉल्यूम रॉकर्स हैं, जबकि लेफ्ट साइड पे सिम ट्रे है और नीचे वाली तरफ है एक हेडफोन जैक, माइक, माइक्रो यूएसबी पोर्ट और एक स्पीकर। बैक पे एक फिंगरप्रिंट सेंसर भी दिया गया है और अगर इसकी स्पीड की बात करें तो मुझे अच्छी लग रही है। जैसा कि आप देख सकते हैं काफ़ी रिस्पॉन्सिव है। Realme C15 में ये 6.5 इंचेस का IPS LCD डिस्प्ले है जिसका रेजोल्यूशन HD+ यानी कि 720x1600 है और डिस्प्ले के ऊपर इस ड्यू ड्रॉप स्टाइल नॉच में इस फोन का सेल्फी कैमरा है, लेकिन यहाँ नॉच काफ़ी छोटी सी है जिसकी वजह से इस डिस्प्ले का नाम मिनी ड्रॉप रखा गया है। अब मुझे इस डिस्प्ले के कलर्स और इसकी शार्पनेस ठीक लगी। हाँ, 720p रेजोल्यूशन बहुत ज़्यादा क्रिस्प तो नहीं होता, लेकिन इसमें मुझे कोई पिक्सेलेशन भी नहीं महसूस हुई, ना ही कोई डेग्रेडेशन या क्वालिटी लॉस महसूस हुआ। और एक 720p डिस्प्ले होने का एक फ़ायदा ये भी होता है कि ये पैनल आपके प्रोसेसर और आपकी बैटरी पे कम लोड डालेगा, क्योंकि दोनों को कम पिक्सल चलाने पड़ेंगे, जिसकी वजह से फोन की बैटरी लाइफ भी बहुत इंप्रूव हो जाती है। और याद रहे कि Realme C15 को बुनियादी तौर पे एक बैटरी मॉन्स्टर के तौर पे मार्केट किया जा रहा है। अब अगर आगे बढ़ के बात कर लें इस फोन की स्पेसिफिकेशंस की, तो यहाँ आपको Qualcomm का Snapdragon 460 चिपसेट दिया गया है, साथ में Adreno 610 GPU है, 4 GB रैम है और 64 GB बिल्ट इन स्टोरेज है।
ये स्नैपड्रैगन 460 चिपसेट 11 नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पर बेस्ड है और कुछ अरसे पहले ही लॉन्च हुआ है। इससे पहले हमने यही चिपसेट Realme C17 में भी देखा था और जैसा कि आप इस बेंचमार्क कंपैरिजन में देख सकते हैं, स्नैपड्रैगन 450 से इस 460 की परफॉर्मेंस बहुत बेहतर है। मीडियाटेक Helio G35 को भी ये हरा देता है। अगर इस प्रोसेसर की पोजीशनिंग की बात करें तो ये Helio G35 और Snapdragon 665 के बीच बैठता है। अब ऑब्वियसली इस Snapdragon 460 का Helio G80 से तो कोई मुकाबला ही नहीं है और वैसे भी वो प्रोसेसर थोड़ा गेमिंग ओरिएंटेड है और ज़्यादा बैटरी भी कंज्यूम करता है, जबकि Snapdragon 460 एक एंट्री लेवल और पावर एफिशिएंट प्रोसेसर समझा जाता है। ये फ़ोन आपकी डेली यूसेज की एप्स हैंडल कर लेगा। वीडियो कंटेंट कंजम्पशन के लिए भी ये फ़ोन बहुत अच्छा है। और अगर बात करें गेमिंग की तो यहाँ आप कैजुअल गेमिंग जरूर कर सकते हैं। Realme C15 पे PUBG बैलेंस ग्राफिक्स और मीडियम फ्रेम रेट्स पे चली और अगर आप एक हार्डकोर गेमर नहीं हैं तो ये प्रोसेसर हैंडल कर लेगा। अगर इंटरफेस की बात करें तो Realme C15 के अंदर Android 10 लगा हुआ है जिसके ऊपर Realme की अपनी Realme UI है, लेकिन ये स्किन बहुत ही लाइट है, ना होने के बराबर है। ये तकरीबन उसी किस्म का एक्सपीरियंस है जो आपको गूगल के फोन्स में मिलता है, वही स्टॉक वनीला टाइप का एक्सपीरियंस। बजट और मिड रेंज प्राइस सेगमेंट में मेरे हिसाब से Realme UI इज़ वन ऑफ द बेस्ट आउट देयर और इसी वजह से मुझे लगता है कि Realme फोन्स का जो सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस है वो बहुत ही अच्छा है। आगे बढ़ के बात करते हैं कैमरास की तो यहाँ एक क्वाड कैमरा सेटअप है जिसमें एक 13 मेगापिक्सल का f2.2 एपर्चर वाला वाइड एंगल मेन सेंसर है, साथ में एक 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर है, 2 मेगापिक्सल का ब्लैक एंड व्हाइट सेंसर है और 2 मेगापिक्सल का एक रेट्रो लेंस है जिससे आप विंटेज पोर्ट्रेट इफेक्ट वाली पिक्चर्स ले सकते हैं। और अगर आगे वाली तरफ देखें तो यहाँ एक 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। अब ये एक बहुत ही बेसिक सा कैमरा सेटअप है। इस प्राइस रेंज में आप कोई ग्राउंड ब्रेकिंग परफॉर्मेंस नहीं एक्सपेक्ट कर सकते। 13 मेगापिक्सल का मेन कैमरा और f2.2 एपर्चर से ये कैमरा बहुत ज्यादा लाइट मांगता है, लेकिन अच्छी लाइट में इमेजेस डिसेंट होती हैं। Realme बजट प्राइस रेंज में कैमरा किंग है अपनी सॉफ्टवेयर प्रोसेसिंग और कलर साइंस की वजह से। कलर रिप्रोडक्शन भी डिसेंट थी और डायनामिक रेंज भी मुझे ठीक लगी, लेकिन अगेन प्राइस को मद्देनजर रखते हुए मेरे जहन में इस फोन का जो सबसे बड़ा क्रिटिसिज्म है वो है इसका Snapdragon 460 चिपसेट। ये चिपसेट कॉन्फ़िगरेशन ज़्यादा पावरफुल नहीं समझी जाती और ये फ़ोन हार्डकोर गेमर्स और पावर यूजर्स के लिए एक सूटेबल फ़ोन नहीं है। लेकिन अगर आप एक बैटरी मॉन्स्टर चाहते हैं, क्योंकि इस फ़ोन की बैटरी बहुत बड़ी है, साथ में फास्ट चार्जिंग है, या फिर आप अपने फ़ोन पर बहुत ज़्यादा वीडियो कॉन्टेंट कंजम्पशन करते हैं तो ये फ़ोन आपके लिए अच्छा हो सकता है। मेरे हिसाब से Realme का सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस भी बहुत ही ज़बरदस्त है और इनकी कैमरा गेम भी बजट और मिड रेंज प्राइस सेगमेंट के हिसाब से बहुत ही अच्छी है। तो इन सारी चीजों को देखते हुए और ये 21,000 रुपए की स्पेशल प्राइस को जहन में रखते हुए मेरे हिसाब से अगर इस वक्त आप इस प्राइस रेंज में मार्केट में कोई फोन ढूंढ रहे हैं तो Realme C15 इज डेफिनेटली वन टू कंसिडर। आपको इस फोन को जरूर कंसिडर करना चाहिए। मेरे हिसाब से इसमें काफी ऐसी चीजें जो आपको पसंद आएगी। लेकिन आपके Realme C15 के बारे में क्या ख्याल आते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इस पर लाइक देना ना भूलिएगा। चैनल को सपोर्ट करने के लिए वीडियो दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। देखने का बहुत शुक्रिया। इस वीडियो में इतना ही। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज।